रुक जा रुक जा रुक जा। ये देखो कहती है अपनी मर्जी का घास खाती है, जो मर्जी उसका दिल कर। तो ये जो है ना देखता हूँ, तो ये जो है ना डिवर्मिंग करने लगा हूँ उनको गुड़ वगैरह खिलाने के बाद ना। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सब दोस्त? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। मैं आपका दोस्त रहमान चौधरी, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मेरा फेसबुक पेज पेट्स लवर इन पंजाब। तो ये घोड़ों के लिए इधर घास रखा है, इनको मैं डालने लगा हूँ। आज घोड़ों को नहलाया है तो नहलाते हुए वीडियो नहीं बना सके, तो जब 1-2 दिन तक दोबारा इनको नहलाना है ना तो फिर आप लोगों को दिखाऊंगा। नहीं तो इरादा तो ये था कि नहर में ले जाएं, उधर इनको नहलाता हूँ कामी भाई और मैं, लेकिन नहर में पानी नहीं था, बिल्कुल नहर सूखी हुई है। नहर में ये नहाने का इनको ज़्यादा मज़ा आता है क्योंकि उधर पानी खुला होता है और खूब उधर इंजॉय भी करते हैं नहाते हुए। और ये घास कौन सा है? कूरिया घास है, बड़ा ये शौक से खाते हैं कूरिया को। सुल्तान और सिकंदर, सुल्तान और सिकंदर, बाकी जो घोड़ी है वो आज फिर बाहर ही छोड़ी हुई है। उसको ये है कि इधर उसको बांध के इसलिए नहीं डालते क्योंकि वो अपनी मर्जी से जल्दी पेट भर के खा लेती है चल फिर के ना फसलों में से। इधर बांध के अगर उसको घास डालें तो इतनी जल्दी उसका पेट नहीं भरता जितनी जल्दी उधर वो अपनी मर्जी से, उसका बच्चा भी साथ होता है बादशाह, और वो खुद सही पेट भर के खा लेते हैं घास। इधर इनको घास बांध के डालना पड़ता है, एक तो जना काम भी मुश्किल है, इनको बांधना तो मजबूरी है, इनको खुले छोड़ नहीं सकते। लेकिन इनकी निस्बत वो ज़्यादा पेट भर के घास खा लेती है, अपनी मर्जी का घास खाती है, जो मर्जी उसका दिल करता है। आज इतनी ज़्यादा धूप नहीं है लेकिन गर्मी काफ़ी ज़्यादा है आज की। वो मुर्गा देखो, बेगमा उसको छोड़ा हुआ बाहर, वो अंदर वाले मुर्गे के साथ जो है ना पंगे ले रहा है। हट हट, ये देखो ये अंदर वाले मुर्गे के साथ शैतानियाँ कर रहा था। एक तो जी इसको मैंने अंदर रखना था चूज़ों के साथ, चूज़े जो है ना पहले बाहर आने की कोशिश कर रहे हैं। आ जाओ आ जाओ आप आ जाओ बाहर कर, चलो अंदर चलो। ये हर टाइम जितना मर्जी इनको खुराक डालें, हर टाइम ये भूखे ही होते हैं। 14 नंबर इनको खुराक डालते हैं, 14 नंबर जो है ना खुराक चूज़ों की ग्रोथ के लिए होती है। 13 नंबर जो फीड होती है वो होती है अंडों के लिए, जिन परिंदों से अंडे लेने हो ना। फॉर एग्जाम्पल जिस तरह सर्दियों में मुर्गियाँ, आपको पता है कि जिन्होंने रखी होती हैं देसी मुर्गियाँ या जो भी, वो अंडे नहीं देती सर्दियों में देसी खुराक से, तो फिर उनको 13 नंबर खुराक डालते हैं सर्दियों में उनसे अंडे लेने के लिए। 13 नंबर होती है अंडे लेने के लिए और 14 नंबर होती है छोटे चूज़ों की ग्रोथ के लिए। चलो अंदर, चलो चलो चलो। ये देखो खुराक ही लेके आता हूँ इनके लिए, फिर इधर थोड़ी डालूंगा तो ये जाएंगे अंदर। मैं भी खुराक लेके आता हूँ। तो इनकी खुराक चूज़ों की तो उधर पड़ी है 13 नंबर, ये गंदम के दाने हैं थोड़े से, बस इनको ना थोड़ा झांसा दे के ये अंदर चले जाएंगे और मैं केज बंद कर दूँगा। ये देखो खुराक की तरफ ये कैसे भाग के जाते हैं। अंदर आके दिखा, ये देखो कैसे भागते हैं। एक भी दाना फेंकता हूँ ना, चलो उधर चलो। अब इनको कर दे बंद इधर। वो पानी जिस बर्तन में रखा हुआ है देसी से बर्तन में, वो सारा गंदा किया हुआ है, अभी इनका पानी भी चेंज करना है। तो आप लोगों को दिखाता हूँ, कबूतर ने अंडा जो है ना तोड़ा हुआ है, ये देखना। ये कैमरामैन जो है ना कामी भाई दिखाता है आपको, वो देखो जो अंडों पे बैठी हुई है ना, इसने अंडा तोड़ा हुआ है। सुबह मैंने देखा था, अभी देखते हैं इसने बच्चा निकाला है या नहीं, करीब जाके ना आप लोगों को दिखाता हूँ। बाकी अभी अंडे देने नहीं लगे, बस इसी एक ने ही दिए थे 2 अंडे, तो अंडे दे के ऊपर ये बैठी हुई है, अल्लाह करे बच्चा निकला हुआ हो। तो ये जो है ना देखता हूँ, और टूटा हुआ है अंडा ना, ये
शायद वीडियो में आज नज़र ना आए, कल इसने बच्चे निकाले ने, एक या दो जो भी, तो आप लोगों को दिखाऊंगा। अल्लाह करे दो ही निकाले, अंडा तो फिलहाल एक टूटा हुआ है, उम्मीद है दूसरा भी टूट जाना है। तो ये बारी बारी अंडों पे बैठते हैं, नर और मादी, मेल और फीमेल कबूतर जो है ना। बाकी मुर्गियां तो सिर्फ फीमेल ही बैठती हैं अंडों पे, ये कबूतर जो है ना नर और मादी दोनों बैठते हैं। बाकी ठीक है, फिर दूसरे सेटअप पे चलता हूँ, उधर जाके आप लोगों को देता हूँ अपडेट। तो ये जो है ना, मैं पुराने सेटअप पे आ गया हूँ, यहाँ की देता हूँ अपडेट। तो सबसे पहले आज क्या करना है, ये इनको आज करनी है डिवर्मिंग। डिवर्मिंग क्या होती है, पेट के कीड़ों की सफाई के लिए एक समझ लो मेडिसिन होती है। ये कोई भी जानवर है, जानवर या परिंदा, इनके लिए ज़रूरी होती है। अगर परिंदों को करें तो भी अगर परिंदों के पेट में कीड़े हो ना, तो वो बाहर निकल आते हैं। तो हर 2 महीने बाद ये करनी चाहिए। अक्सर लोग नहीं करते, लागर्जी कर जाते हैं, अच्छा खैर है क्या करने, लेकिन इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा होता है। ये अभी जो है ना, जब मैंने ये करनी है तो शाम तक लाजमी कीड़े निकलेंगे, जिस गाय के पेट में भी हुए ना। तो करने तरीका कैसे है, कुछ लोग इसका सिरप सा बना के इनको देते हैं, मीठा, ये गुड़ है। तो मैं क्या करूँगा, ये 6 बड़े जानवर हैं, तो 6 जानवरों को पहले ये गुड़ खिलाऊँगा। इधर करीब आ जाओ। गुड़ खिलाने के 5 मिनट बाद जो है ना, फिर वो इनको डिवर्मिंग करनी है। ये देखो, गुड़ मीठा होता है तो मुझे लगता है ये आराम से खा जाएंगे। गालने लगी, खा गई है। ये जो है ना, मुझे लगता है ज़्यादा सख्त है, छोटा होना चाहिए, लेकिन उसको मज़ा आ रहा है खाने में। उम्मीद है कि खा जाएगी, नीचे ना गिरा दे, नहीं तो मिट्टी लग जानी। या इसके थोड़ा सा ना छोटा पीस होना चाहिए, फिर इजीली इसने खा लेना। ये इससे ये हो गया, पेट के कीड़े जो है ना, इसमें पेट में एक जगह पे इकट्ठे हो जाते हैं। ये जो गुड़ अंदर जाएगा मीठे पे, आपको पता है कीड़े मकोड़े आ जाते हैं, जो भी सूंडे वगैरह हुए। खा लो खा लो। ये सबसे ज़्यादा ये बछड़ी जो है ना, ये गर्मी मनाती है। बाकियों को तो जो मैंने वो उस्सू वगैरह दिया था, ओए होए, इसने जो है ना ये कर दिया ख़राब। इसको मैं थोड़ा साफ़ करता हूँ ना इस पानी से, ये गाय के आगे रख देता हूँ। गाय ने तो इजीली मुझे लगता है खा ही लेना है। या इसके 2 पीस करके ना, गाय खाने लग गई। इसको छोटा देता हूँ, या इसके छोटे के भी 2 पीस करता हूँ। तो इस तरह बड़ा ये हार्ड है, ये लो खा लो। खाना चाह रही है लेकिन सख्त है, साइज में बड़ा है तो खाया नहीं जाता इससे। ये खा गई। तो सबको ऐसे थोड़ा थोड़ा खिलाता हूँ पहले गुड़, तो फिर ठीक 5 मिनट बाद जो है ना, इनको वो डिवर्मिंग कर देनी है। खा लो खा लो। ये अभी उसके मुंह में ही है। बाकी जब डिवर्मिंग करूँगा फिर आप लोगों को देता हूँ अपडेट। अभी मैं ये जो है ना वीडियो बंद करने लगा हूँ। तो ये जो है ना, अब डिवर्मिंग करने लगा हूँ उनको। गुड़ वगैरह खिलाने के बाद ना, गुड़ के मैंने छोटे छोटे टुकड़े करके वो खिलाए, बड़ा बड़ा उनसे नहीं खाया जा रहा था। ये बाल्टी तकरीबन आधा आधे आधे से थोड़ा कम मैं पानी इस बाल्टी में, और इसमें ये डालने लगा हूँ। ये आधे लीटर की है, और कीमत इसकी मैंने आपको बताई थी, शायद 800 की आई थी ये ना। 5 जानवरों की है, और मेरे पास जानवर जानवर बड़े हैं 6, तो बस यही पूरी कर देनी है सबको। तो ये बिल्कुल दूध की तरह की होगी है ये। इसको अब रखता हूँ इधर। ये परिंदों को भी दे सकते हैं, परिंदों के लिए भी है, ऊँट बकरी इन सब के लिए। अभी इसको मिक्स करके ना, सबसे पहले जो है ना इसको गुड़ खिलाया था, उसके बाद गाय को। तो इसी से आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
इस तरह देनी है कि सबको पूरी भी आ जाए, ये ना हो कि एक को ज़्यादा दी जाए। ये तकरीबन ना नाल आधी से ज़्यादा नाल है, इसको देने लगा हूँ। तो ये जब खाली पेट होता है तब देनी होती है। तो अभी इनको घास डालना है, घास खिलाने से पहले देने लगा हूँ। रुक जा रुक जा रुक जा, ये देखो। बस कर बस कर, लो जी, इसको आ गई। तो इसी तरह सबको दे देनी है। तो जब ये गोबर वगैरह करेंगी ना तकरीबन 2-3 घंटे तक, जिसके पेट में कीड़े हुए तो कीड़े बाहर आएंगे। अब बड़ी गाय की बारी है। चंदू की माँ, इसकी एक और चीज़ भी लेके आऊँ इसकी कमज़ोरी के लिए, इंशाल्लाह उसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा आएगा। उसका नाम वगैरह जो है ना आप लोगों को तभी बताऊंगा जब ये थोड़ी मोटी छोटी हो जाएगी वो खाने के बाद। पहले जब मैं ये गाय लेके आया था ना, जब मैंने परचेज़ की थी तब भी इसकी यही हालत थी। तो फिर मैंने वही वो विटामिन ही होते हैं इसको खिलाया था, एक डब्बा 1600-1700 का आया था एक डब्बा। तो उससे सेहत इसने अच्छी बना रही थी। तो फिर जो ना ये मुँह खोर की इसको बीमारी आई है, तो उसके बाद इसने फिर ये चारा खाना छोड़ दिए, तो फिर ये कमज़ोर होगी। वो अब जो इसको दे रहा हूँ, एक तो वो विटामिन होते हैं उसमें, दूसरा ये है कि तो इसको भूख भी लगवाएगा ताकि ये चारा ठीक खाए। बाकी इनको ऐसे ही बारी बारी देता हूँ, आप लोगों को फिर जो है ना अगली फिर देता हूँ अपडेट इसको देने के बाद ना। तो ये जो है ना छोटी सी पल्ली है, बड़ी पल्ली में तूड़ी है। तो 10 मिनट बाद ना डिवर्मिंग करने के 10 मिनट बाद ये इनको मैं डालने लगूँ चारा। इस टाइम सब चारा डालता हूँ और फिर सुबह टाइम जो इनको तूड़ी के ऊपर वंडा शंडा लगा के, हालत देख लो गर्मी की वजह से किस तरह पसीना आया हुआ है। तो सुबह टाइम इनको तूड़ी के ऊपर वंडा लगा के ना वो डालता हूँ। यह है कि सुबह टाइम सही है, फुल हो जाते हैं पेट भर के। हो तो इस टाइम भी जाते हैं लेकिन सुबह टाइम उनको ज़्यादा मज़ा आता है खाने का। तो ये जो ना पहले गाय को डाला है, तो ये बारी है बछड़ियों की। बड़ी पल्ली फ्री होती तो एक ही दफ़ा इनको पूरा आ जाना था घास। अब जो ना 2-3 चक्कर लगाने पड़ने। इनको ऊपर बांध दूँ, नहीं तो पहले नॉर्मल रूटीन में अब से 1 घंटा पहले ये खाने लग जाती हैं। अभी डिवर्मिंग आज इनकी की है तो इसलिए थोड़ा लेट हो गया हूँ। देखते हैं डिवर्मिंग का असर। मैंने इसका नाम भी बता दिया आप लोगों को। अगर तो इसने असर दिखाया कोई रिज़ल्ट तो फिर इसकी तारीफ़ कर दूंगा, कंपनी वालों की भी कोई जो है ना फ़ायदा हो जाएगा। अगर इसने असर ना दिखाया फिर साफ ज़ाहिर है मैं तो सच ही बताऊँगा, क्योंकि अभी मेरी ये वीडियो देखने वाले तो बहुत ज़्यादा नहीं है, इतना फ़र्क उनको नहीं पड़ेगा। लेकिन इंशाल्लाह कभी ये मेरा चैनल ग्रो करेगा तो फिर साफ ज़ाहिर फ़र्क तो उनको पड़ेगा ही। अभी जो है ना फिर बकरी को भी डालता हूँ। पहले ये परिंदों की अपडेट थोड़ी बहुत दे लूँ आपको, फिर वीडियो करता हूँ एंड वीडियो के बाद बाकी काम करता हूँ। ये छोटी बकरियाँ जो ना इनको बंद किया हुआ इसलिए इधर, क्योंकि ये बड़े जानवरों की खुली में चली जाती हैं, पेशाब करती हैं, उधर गंद कर देती हैं, वो फिर घास नहीं खाते। तो दोपहर टाइम इनको इधर बंद कर देता हूँ और रात टाइम इनको वो उस केज में बंद करता हूँ, उस वाले में, ताकि उधर ये हवा भी लगती रहेगी इनको। और घास शास भी अक्सर इनको उधर ही डाल देता हूँ जब दूसरे जानवर खा रहे होते हैं। अभी देखना है, अगर तो ये तमीज़ से खाती रही बकरी के साथ, बकरी को डालता हूँ घास तो ठीक है। अगर ना खाती रही
तो फिर जो है ना इनको उधर बंद करके ना उधर इनको घास रख देना। टॉमी इधर आ, इधर आ, कम कम आजा आजा इधर आजा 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 टॉमी आजा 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 बैठ जा नीचे, बैठ जा बैठ जा, बैठ बैठ नीचे, बैठ बैठ टॉमी बैठा रह इधर, ठीक है। एक तो इसको खारिश, हर टाइम खारिश ही लगी रहती है। इसके इंजेक्शन भी लगाया था, मुझे लगता है इंजेक्शन का मैक्सिमम महीना एक रिज़ल्ट होता है, चीचड़ वगैरह ख़त्म हो जाते हैं। अभी दोबारा इनके चीचड़ लग रहे हैं, महीना पहले इंजेक्शन लगाया था, अभी दोबारा लगाना पड़ेगा। टॉमी का कल ही फिर अगली वीडियो में आप लोगों को दिखाऊंगा जो अभी शुगर दिखाना हुआ। ठीक है, फिर अल्लाह हाफिज़। इंशाल्लाह अगली वीडियो के साथ कल होती है मुलाकात। दुआ में याद रखना।